ये जगह तुम्हारे खेलने के लिए नहीं है, हटाओ यहाँ से। मेरा खिलौना तोड़ दिया, मैं किस से खेलूंगी? मेरा खिलौना तोड़ दिया, मैं कैसे खेलूंगी? छोटी तुम रोना बंद करो, मैं तुम्हारे लिए जेसीबी वाला खिलौना बना देता हूँ। मैं जल्दी से कार्डबोर्ड को कुछ इस तरह से कट करके कुछ इस तरह से कार्डबोर्ड को लगा लेता हूँ, फिर इसके ऊपर कुछ इस तरह से लगा देता हूँ। अरे तू इतनी मेहनत कर रहा है, तेरी वीडियो को कोई लाइक नहीं करेगा। सब तुम्हारे तरफ बुरे नहीं होते। मेरे भाई के वीडियो को सब लाइक करेंगे। ठीक है, मैं देखता हूँ तरबूज खत्म होते होते कितना लाइक मिलता है तुम्हें। गाइज, मैं जब तक इन लकड़ियों से जेसीबी वाला खिलौने को बना रहा हूँ, जब तक आप मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अरे सुनो बेटा, तू ये क्या कर रहा है? कितना टाइम पास करते रहता है। मम्मी देखो ना, मैंने छोटी के लिए खिलौना बनाया है। अरे वाह, सुनो बेटा, तुमने तो कमाल कर दिया।